3 ऐसे गुनाह जो बहुत से मर्दों को पता ही नहीं होते लेकिन वो रोज कर रहे होते हैं। नंबर 1, कपड़ा टखनों से नीचे लटकाना, चाहे जीन्स हो या पैंट, अगर वो टखनों से नीचे है तो ये हराम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स घमंड के साथ कपड़ा टखनों से नीचे लटकाएगा, कयामत के दिन अल्लाह उस पर नजर भी नहीं डालेंगे। नंबर 2, घुटनों से ऊपर शॉर्ट्स पहनना। मर्द का सतर यानी जिस्म का वो हिस्सा जिसे ढकना फर्ज है, नाफ से लेकर घुटनों तक है। अगर कोई घुटनों से ऊपर कपड़े पहनता है तो वो सतर खुलने का गुनाह करता है। नंबर 3, कज़ा हेयर कट यानी सिर के एक हिस्से के बाल काटना और बाकी छोड़ देना। हदीस में आया है कि अल्लाह के रसूल ने ऐसे हेयर स्टाइल से मना फरमाया है।